हेलो स्टूडेंट्स, वंस अगेन वेलकम यू ऑल इन माय यूट्यूब चैनल पैसिफिक केमिस्ट्री क्लासेस बाय महिमा लहरिया। सो आई होप यू आर डूइंग वेल एंड आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। सो जो टुडेज टॉपिक है वो है फेरोसीन। फेरोसीन कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ अवर मेटलोसीन्स एंड वी आर टॉकिंग टुडे अबाउट वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्प्लेक्सेज, दैट इज साइक्लोपेंटाडाइनाइल कॉम्प्लेक्सेज। एज वी नो दैट द साइक्लोपेंटाडाइन ग्रुप, दैट इज अवर C5H5, इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैमिलियर 5-इलेक्ट्रॉन लिगैंड। एज वी नो दैट देर आर मेनी टाइप्स ऑफ द लिगैंड, सो अवर C5H5 इट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिगैंड बिकॉज इट डोनेट्स द 5 इलेक्ट्रॉन्स एंड इफ इट इज माइनस C5H5 माइनस देन इट विल डोनेट द 6 इलेक्ट्रॉन्स। सो द कॉम्प्लेक्सेज फॉर्म बाय दिस ग्रुप विद द ट्रांजिशन मेटल्स आर कॉल्ड एज द मेटलोसीन्स एंड मोस्टली वी रिप्रेजेंट इट एज अ C5H5M। And the metals can be either your nickel 2+, Ni2+, Co2+, Fe2+, Mn2+, your chromium 2+, vanadium 2+, titanium 4+. So all these our transition metal ions can easily form the complexes with our cyclopentadienyl ligands. So one of the important is our ferrocene. Now let us discuss about the ferrocene, the starting of the ferrocene. Oh, let us start our discussion on the ferrocene. So we can say that we are talking about the metal sandwich complexes, and this video we are studying the structure, bonding, preparation, reaction and the properties. It is mostly asked in the UPSC examination also, it's detailed. So we can say that the ferrocene structures can be drawn either in this manner or this manner. So here you can see that our iron is sandwiched between the two cyclopentadienyl ring. Here also you can see the sandwich structure of our ferrocene. So what we can say that the sandwich complexes consist of the metal sandwiched between the two cyclic organic ligand. The first such complexes was our ferrocene, and the name is the bis bicyclopentadienyl iron, and the formula one other formula is pi C5H5 whole twice Fe. Other type we can also write it as a bis eta 5 cyclopentadienyl iron, because the hapticity of this is 5 ligand. The hapticity of this ligand is 5, means hapticity means how many electrons it can donate. So it is written like this here, eta 5. So now just ek general baat hoti hai ki jo hamara ferrocene hai, it was discovered in scientific serendipity, means ye jo hai hamara means like accidentally discovery hua tha iska. Like Keeley and Paulson attempted to prepare bicyclopentadienyl. Keeley एंड साइंटिस्ट प्रिपेयर करने जा रहे थे C5H5, बट बाय रिएक्टिंग द FeCl2 ferrous chloride with our Grignard reagent, like ours, they have taken the radical as a cyclopentadienyl magnesium bromide, but they got a product as a ferrocene. They are trying to prepare C5H5, but they got this complex, our ferrocene sandwich compound उन्होंने produce किया है. So this is very important. So this is also one of the preparation method of our ferrocene. The next important preparation method of the ferrocene, we can say that cyclopentadiene, they have taken an excess with our strong base diethyl amine, so they can also prepare our ferrocene. So student, this is also very important. So one of the other third one important our preparation method is, it can also be prepared directly by the action of cyclopentadiene on metal or metal oxides. So here they have prepared directly, they have taken our cyclopentadiene plus iron in the presence of high temperature, they form our ferrocene. So aap pi idhar andar likh denge, so I have just written it outside, no problem. Or either the they can take metal oxide. So these are the preparation method of our ferrocene. So student, before starting the properties and other things, the structure is mostly asked, so I will just discuss you further things, because some confusions hota hai aapko ki jo cyclopentadiene hai, cyclopentadienyl hai aur cyclopentadienyl anion, ye teeno terms aapko pehle clear hona chahiye. To sabse pehla hota hai cyclopentadiene. To agar hum likhenge cyclopentadiene, to aapka kya structure hoga? ये स्ट्रक्चर यदि हमको फॉर्म करना है, तो अगर हम एक सिंपल देखेंगे कि हम एक साइक्लोपेंटेन बनाते हैं फर्स्ट, ओके, तो इधर पे आपने क्या कर दिया, ये तो आपको क्लियर होगा. यहाँ पे क्या होगा, CH2, यहाँ पे क्या होगा, CH2, यहाँ पे भी अपना CH2, यहाँ पर भी क्या होगा आपका CH2, राइट. तो हमने ये इधर से वी हैव रिमूव टू हाइड्रोजन्स, एक डबल बॉन्ड पुट कर दिया, इधर पे भी हटा दिया, तो क्या एक डबल बॉन्ड आ गया. तो अभी हमारे पास जो नॉर्मल स्ट्रक्चर है वो क्या आ गया हमारे पास, नाउ वी आर हैविंग द स्ट्रक्चर लाइक दिस. इधर पे हमारा डबल बॉन्ड है और ये हमारा हो गया यहाँ पर एक CH2, क्लियर है. तो ये आपका एल्कीन हो गया ना, डाइईन हो गया, साइक्लोपेंटाडाइन. अभी इंपॉर्टेंट चीज क्या हो रही है, अब हम जैसे मीथेन होता था हमारा CH4,
इसका हमने एक हाइड्रोजन रिमूव कर दिया था, तो ये क्या बन गया था, रेडिकल बन गया CH3, इसको हमने क्या बोला, मिथाइल। उसी टाइप से ये अभी हमारा क्या है, साइक्लोपेंटा डाइईन है, तो अगर हम इसका एक हाइड्रोजन रिमूव कर देंगे तो अभी आपके पास कितने थे यहाँ पे, स्टार्टिंग में आपने क्या देखा, फर्स्ट यू हैव रिमूव टू हाइड्रोजन्स फ्रॉम हेयर, टू हाइड्रोजन्स फ्रॉम हेयर, टोटल हमारे पास कितने हाइड्रोजन्स थे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हाइड्रोजन्स में से हमने कितने हाइड्रोजन्स रिमूव कर दिए, स्टार्टिंग में आपने 1 2 3 4 रिमूव कर दिए, तो अभी हमारे पास C5H6 हो गए, क्लियर। फोर आपके पास ये 1 2 3 4 एंड दिस इज अवर 5 6, तो ये जो स्पीशीज है हमारी C5H6, दिस स्पीशीज इज नोन एज साइक्लोपेंटा डाइईन, बिकॉज देयर आर टू डबल बॉन्ड, तो साइक्लो है, पेंटा भी है, दो डबल बॉन्ड है, तो साइक्लोपेंटा डाइईन है। अब हमने इसका क्या कर दिया, वन हाइड्रोजन रिमूव कर दिया, जब आपने इसका वन हाइड्रोजन रिमूव कर दिया तो ये क्या बन गया, रेडिकल बन गया, रेडिकल मीन्स जैसे इधर पे मीथेन से क्या बन गया था आपका, मिथाइल, तो YL पीछे आता है, इसी टाइप से इसका नाम क्या हो जाएगा, साइक्लोपेंटा डाइईनाइल। तो अब ये जो स्पीशीज है ये क्या हो गई आपकी, साइक्लोपेंटा डाई इनाइल, ओके। तो अब आपको फर्क समझ में आ रहा है, ये था हमारा साइक्लोपेंटा डाइईन, मैंने यहाँ पे क्लियरली लिखा है, दिस इज अवर साइक्लोपेंटा डाइईन, द फॉर्मूला इज C5H6, जो आपने प्रिपरेशन मेथड में यूज किया, उसको नॉर्मली कैसे रिप्रेजेंट करेंगे आप, इस टाइप से, दो डबल बॉन्ड बनाना है सिंपल, क्योंकि यहां पर अगर कार्बन है तो उसकी वैलेंसी अपने आप कंप्लीट मानी जाएगी, वन दिस बॉन्ड एंड द टू हाइड्रोजन्स। अब आते हैं हमारे पास जो हमारा साइक्लोपेंटाडाइनल रेडिकल है उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इट इज जनरली रिप्रेजेंटेड बिकॉज यहाँ पे हमारे पास हमारा जो डबल बॉन्ड है वो और हमारा हाइड्रोजन चूंकि चला गया, तो हमारा इधर पे सिंपल स्ट्रक्चर, दिस इज अवर साइक्लोपेंटाडाइनल रेडिकल, तो यहाँ पे एक बॉन्ड हम फ्री शो कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है जब हमने, अगर मान लीजिए यहाँ पे 5 इलेक्ट्रॉन्स थे, अब आपने एक इलेक्ट्रॉन कहीं से ले लिया है, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, साइक्लोपेंटाडाइनल एनायन। सो दिस इज द 3 differences बिटवीन साइक्लोपेंटाडाइन C5H6 साइक्लोपेंटाडाइनाइल देन अवर साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन। तो अब आपको समझ में आया, तो जो साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन होगा उसके पास होंगे हमारे पास 6 pi इलेक्ट्रॉन। अगर हम CP लिखते हैं साइक्लोपेंटाडाइनाइल, तो यहां पे मान के चलिए यहां पे केवल 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं, ओके। सो नाउ लेट अस सी द बॉन्डिंग इन अवर फेरोसिन, इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन टू एक्सप्लेन द बॉन्डिंग इन द फेरोसिन। एक बार हमारे जर्मन वर्कर्स थे फ्रिशर एंड फ्रिच, उन्होंने 1951 में बॉन्डिंग एक्सप्लेन किया था, एंड दे टोल्ड दैट इट इज जस्ट लाइक अवर लो स्पिन ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस ऑफ आयरन, दैट इज FeCN होल 6-4- टाइप का उन्होंने बोला। तो हमको मालूम है जो हमारा साइनाइड होता है वो हमारा स्ट्रॉन्ग लिगैंड होता है, तो स्ट्रॉन्ग लिगैंड क्या करते हैं, वो हमारे जनरली दे विल डू द पेयरिंग, दे विल नॉट गिव लो सो मैनी स्पिन्स, स्पिन फ्री नहीं रहेंगी। तो जो हमारा ये जो फेरोसिन है साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयरन है, इसमें हमारा देखेंगे हम, इसमें D2SP3 हाइब्रिडाइजेशन होगा, और जब D2SP3 हाइब्रिडाइजेशन होगा वहां पर हमारा जो आयरन रहेगा वो कैसा रहेगा, इट विल बी अवर डायमैग्नेटिक कंडीशन, ओके। सो जस्ट लेट अस डिस्कस हेयर, सबसे पहले जो हमारा आयरन का एटॉमिक नंबर होता है वो होता है 26, सो जस्ट वी विल सी हेयर, आई हैव रिटन हेयर डिटेल्स, लाइक जैसे मैंने अभी आपको बता दिया कि अगर हम इसको सिंपली समझेंगे तो आपने क्या बोला, जो हमारा साइक्लोपेंटाडाइनाइल आयन है उसमें एक माइनस चार्ज कब होगा, जब वो एक इलेक्ट्रॉन लेगा, और Fe2+ फॉर्म में है इस कॉम्प्लेक्स में, इट मींस दैट आयरन ने 2 इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं, और जो C5H5 था उसने एक एक इलेक्ट्रॉन ले लिया है, तो यहाँ पे हमारे जो इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कितना हो जाएगा, नाउ वी विल हैव 6 pi इलेक्ट्रॉन्स इन दिस एंड 6 pi इलेक्ट्रॉन इन दिस, ओके। सो नाउ इफ वी विल सी दिस सिंपल स्ट्रक्चर ऑफ अवर साइक्लोपेंटाडाइनाइल, तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 थे, बट एक इलेक्ट्रॉन आप या तो समझ लीजिए आयरन ने, आयरन इज इन द Fe2+ स्टेट व्हेन इट कम्स, तो एक इलेक्ट्रॉन आप जब ये एनायन के फॉर्म में है तो इट विल हैव 6 इलेक्ट्रॉन इन द सर्किल, तो जब 6 इलेक्ट्रॉन इन द सर्किल है तो ये हकल्स रूल भी ओबे करेगा। सिमिलरली इन द सेम विल हैपन इन दिस रिंग ऑल्सो, अभी हमने 5 इलेक्ट्रॉन्स की बात करी थी, लेकिन जब ये माइनस चार्ज वाला रहेगा, जब C5H5 माइनस की बात करेंगे, इट मीन्स देयर विल बी 1 more इलेक्ट्रॉन, तो इसका भी हमारा सेक्सट्रेट कंप्लीट होगा, तो इट विल ऑल्सो ऑबे द हकल्स रूल। नाउ वी विल टॉक अबाउट आयरन, आयरन एटॉमिक नंबर इज 26, ग्राउंड स्टेट कॉन्फिग्रेशन आयरन की हम लिखते हैं आर्गन 3D6 4S2 4P0, लेकिन 2
प्लस में क्या होता है, हमको ये जो हमारे 4s2 वाले दो इलेक्ट्रॉन है ये डोनेट करेंगे. और जब हम हायर क्लासेस में होते हैं तो हम ये पूरी कॉन्फ़िगरेशन नहीं लिखते हैं, इट्स आउटर मोस्ट शेल. हम केवल जो हमारे हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट करते हैं वो लिखेंगे, दैट इज 3d6 4s2 4p0, एंड वी विल डोनेट द टू इलेक्ट्रॉन. सो फाइनली वी विल हैव आयरन इज 3d6 4s0 4p0 इन आवर Fe2+ स्टेट. ओके, नाउ लेट अस सी द बॉन्डिंग ऑफ अवर फेरोसिन इन द डिटेल्स. सो नाउ जस्ट वी कैन से दैट आयरन, द कॉन्फिग्रेशन ऑफ आयरन एटम इज 3d6 4s2 4p0. हम पूरे इधर पे डिटेल्स में नहीं लिख सकते हैं. सो हाउ वी आर राइटिंग 3dxy, 3dyz, 3dzx, 3dx²-y², 3dz² ऑर्बिटल, देन 4s एंड 4p. तो ये नॉर्मल आयरन का कॉन्फ़िगरेशन है. अभी हमको क्या बात करनी है, अब हमको क्या बात करनी है कि जो हमारा आयरन था इस कॉम्प्लेक्स में 2+ स्टेट में, ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो हमने दो 4s वाले इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव कर दिया. क्लियर? नाउ वट वी हैव टू डू, एज वी डिस्कस दैट इट इज गोइंग टू अंडर गो द लाइक स्ट्रांग लिगैंड हमारा होगा, तो हमारा जो हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है वो d2sp3 हो रहा है. सो दे आर गोइंग टू फॉर्म द इनर ऑर्बिटल आउटर इनर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस. तो हमने ये जो हमारे लिगैंड्स आने वाले हैं, हमारे पास जो ये सारे ऑर्बिटल्स फिल होने वाले हैं, हमारे जो खाली ऑर्बिटल्स हैं, तो हमको स्पेस करना पड़ेगा. सो व्हाट वी विल डू, वी विल शिफ्ट दिस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स इन अवर ऑर्बिटल्स, बिकॉज वी नो दैट इफ इट इज स्ट्रॉन्ग लिगैंड है तो पेयरिंग होती है. यहाँ पर आपके कंप्लीटली क्या हो गया, ये जो 3d6 थे वो सब अरेंज होके पेयरिंग हो गया. तो दिस आर योर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन, सो इट मीन्स देर इज नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इन दिस कॉम्प्लेक्स. नाउ वी आर नोइंग दैट C5H6, जैसे मैंने बताया था आपको, ये पिंक आपको C5H5 के हैं, बट आपने माइनस चार्ज लिया है, तो ये क्या हो गया, C5H5-. सो देर आर 6 इलेक्ट्रॉन्स इन द सेम. वी आर हैविंग अवर अनदर, दो हमारे पास साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन हमारे पास लिगैंड्स हैं. अब क्या करेंगे, ये आएंगे और अपना खाली ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देंगे. तो अभी फर्स्ट हम ये वाले दो इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ पे फिल कर दे रहे. ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको उठा के मैंने इधर फिल कर दिया. दिस टू इलेक्ट्रॉन्स आई विल फिल हेयर. ओके, सो सिमिलरली द सेम हेयर टू इलेक्ट्रॉन्स विल बी फिल्ड. दीज टू इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड हेयर एंड दीज टू इलेक्ट्रॉन्स आई कैन फिल हेयर. सो नाउ यू कैन सी दैट जो हमारा फेरोसिन होता है इस टाइप से इन दोनों के बीच में सैंडविच बन जाता है. जो हमारा साइक्लोपेंटाडाइनाइल एनायन होते हैं दोनों आयरन के साथ में मिलकर एक स्टेबल कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर लेते हैं, एंड दैट्स वाई वी कैन से दैट दिस कॉम्प्लेक्स, एज देयर इज नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हेयर, दिस इज अ डायामैग्नेटिक इन नेचर. सो आई होप आपको इसका बॉन्डिंग समझ में आया होगा. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द अदर प्रॉपर्टीज ऑफ दी अवर फेरोसिन. टॉक अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द फेरोसिन. सो वी कैन सी दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ द स्ट्रक्चर. जनरली इट कैन आइदर बी स्टैगर्ड फॉर्म. कन्फर्मेशन उसके दो होते हैं, स्टैगर्ड कन्फर्मेशन एज वेल एज द एक्लिप्स कन्फर्मेशन. सो स्टैगर्ड कन्फर्मेशन में आप देखेंगे पॉइंट ग्रुप हमारा D5D होता है, और एक्लिप्स कन्फर्मेशन में हमारा होता है D5H. ओके, सो हेयर यू कैन सी दैट डिफरेंस समझ में आ रहा है. यहाँ पर जो साइक्लोपेंटाडाइनल रिंग है उसका टिप ऊपर है, यहाँ पर भी नीचे है. यहाँ पर इसका टिप ऊपर था रिंग का, एंड इट इज हेयर. सो दिस इज द डिफरेंस वेन यू आर मेकिंग द डायग्राम्स. एंड यहाँ पर क्या होगा, डेफिनेटली स्टैगर्ड फॉर्म को अगर हम समझेंगे, ऐसा स्ट्रक्चर क्यों है, क्योंकि अगर हमारा इस टाइप का जो रिंग है उसके ऊपर हमें ओवरलैपिंग करनी है, तो एक्लिप्स मतलब क्या हो रहा है, पूरी तरह से उसको कवर कर देगा. और स्टैगर्ड फॉर्म में क्या हो रहा है, इट इज अपोजिट. सो अगर हम चाहेंगे तो उसको कवर नहीं कर पाएगा. सो स्टैगर्ड मीन्स दिस ऑल द पॉइंट्स ऑफ द कार्बन एटम्स आर विजिबल, बट एक्लिप्स का मतलब क्या होता है, पूरी तरह से उसको कवर कर देगा. सो स्टैगर्ड एंड एक्लिप्स्ड आर द टू मेन कन्फर्मेशन. एंड इन सब में इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, जब हम इसके स्ट्रक्चर की डिटेल बात करेंगे तो इसमें क्या है, इट हैज सैंडविच स्ट्रक्चर इन विच द एटम इज सैंडविच बिटवीन द C5H5 ऑर्गेनिक रिंग्स. X-ray diffraction studies tells that in the gas phase, our ferrocene is eclipsed. While at the low temperature, the structure of the ferrocene is staggered. तो आपको ये ध्यान रखना है, गैस फेज में हमारा जब ferrocene eclipsed form में रहेगा, और जब हमारा temperature low रहेगा, वो हमारा ferrocene कैसा रहेगा, staggered form में रहेगा. Then the hydrogen atoms are tilted towards the iron atom. All the hydrogens are tilted towards the hydrogen atoms. So, just what all the carbon atoms are equivalent
from iron. All the carbon atoms are at the equidistance from the iron, so the ring have the hapticity of the 5, that is the eta 5 c 5 h 5. Here also we will discuss one like when we are talking about the distance of the carbon is same, it is 1.389 strong close to the benzene, and the bond order is also similar to the benzene. तो जो हमारा फेरोसिन का structure होता है, इसमें क्या important बात हो रही है, जो हमारे carbon और carbon के बीच की bond length रहेगी, that is 1.389 strong. It is just it is near about same for the benzene. जो iron और carbon का distance रहेगा वो कितना रहेगा, 2.04 strong. और ये दोनों rings का जो distance रहेगा carbon का कितना है, 3.25 angstrom. Okay, then the two rings are separated, this we have discussed. So the energy barrier for the rotation of the ring is just only, it is our only 4 kilojoule per mole. Okay, means agar eclipse conformation hai, it can small energy barrier cross karke it can change to the our staggered form. So diagrammatically we can just एक्सप्रेस एज एक्लिप्स फॉर्म में. मैंने आपको बताया बोथ अवर टिप विल बी एट द सेम पॉइंट, तो दोनों कार्बन एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करेंगे, सेंटर में तो आपका आयरन ही होगा, एंड बट इट वॉन्ट टू चेंज फॉर द स्टैगर्ड फॉर्म, आपको एनर्जी बैरियर क्रॉस करना पड़ेगा, एंड अगेन वेन द एनर्जी इज लो इट विल चेंज टू द एक्लिप्स कन्फर्मेशन. सो दिस इज फॉर द अवर स्ट्रक्चर पॉइंट फॉर द फेरोसिन. नाउ सम प्रॉपर्टीज फॉर द फेरोसिन. सो इट्स अ जनरली द क्रिस्टलाइन ऑरेंज सॉलिड विद अ मेल्टिंग पॉइंट ऑफ 174 डिग्री सेंटीग्रेड, इनसॉल्युबल इन वाटर बट सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, इट इज थर्मली स्टेबल अप टू 500 डिग्री सेंटीग्रेड इन द एब्सेंस ऑफ एयर, इट इज डायमैग्नेटिक एंड नॉन प्लेनर. सो एल्कली एंड एसिड्स डू नॉट अटैक दिस कॉम्प्लेक्सेस, बट समटाइम्स विद द सिल्वर आयन इट कैन ऑक्सीडाइज टू द ब्लू पैरामैग्नेटिक फेरिनेशियम आयन्स. सो जस्ट दिस आर सम पॉइंट्स, यू कैन राइट इट डाउन. नाउ वट अबाउट द रिएक्शंस. ओके, सो द इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस आपके फेरोसिन देता है. इलेक्ट्रोफाइल वेन एवर इट विल अटैक टू द फेरोसिन, सो इट विल अंडरगो द चेंजेस एंड इट विल फॉर्म अ पाई डाइन कैटायनिक इंटरमीडिएट एंड इट विल लूज ए प्रोटॉन टू गिव द फाइनल प्रोडक्ट. सो दिस इज अ सिंपल मैकेनिज्म, फेरोसिन है. इलेक्ट्रोफाइल मीन्स क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक मीन्स द स्पीशीज विच इज इलेक्ट्रॉन लविंग. ओके, जिसके पास हमारा पॉजिटिव चार्ज होगा, जैसे हमारा एनओ टू प्लस आपने देखा है जनरली, जब वेन एवर वी आर टॉकिंग अबाउट द बेंजीन, तो बेंजीन अंडर हो द इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मोस्टली ऑल द एरोमेटिक कंपाउंड्स, बिकॉज उनके पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं रिंग के अंदर, सो दे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन प्रेफरेबली होते हैं उनमें. सो जनरली वेन इलेक्ट्रोफाइल विल अटैक, इट विल अटैच विद द अवर iron species and then it will change to give a pi diene cationic intermediate and it will lose, this electrophile will get attached with this position, this is number one position in the ring, it will be our 1, 2, 3, 4 and this will be our fifth position. So it will get attached at the ring, this is the number one position here. So what will happen, it will form a pi diene cationic intermediate here, then it loses a proton to give the final product, it will be same I have mentioned numbering here because most of the electrophilic substitution are taking place here, this position. Okay, now let us see the important reaction. So just aap bahut easy hai ye, aap starting mein likh sakte hain nitration, and just if you want to skip you can as per the time allows. So in the presence of your butyl lithium it will undergo to form our नाइट्रोफेरोसिन. सिमिलरली ब्रोमिनेशन में आपका जो मेन प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा ब्रोमोफेरोसिन. सो हेयर जस्ट कार्बोक्साइलेशन, कार्बोक्साइलेशन मीन्स एडिशन ऑफ अवर कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप. सो कार्बो ऑक्साइलेटेड फेरोसिन विल फॉर्म अवर फेरोसिन कार्बोक्सिलिक एसिड. देन विल्समर रिएक्शन एंड अवर मैनिस कंडेंसेशन आर इम्पॉर्टेंट हेयर बिकॉज दीज टू रिएक्शंस आर टेकिंग प्लेस ऑन दोज कंपाउंड्स वेयर द एरोमेटिक ring is present. So generally our Willsmer reaction and our Mannes condensation reaction, the products are, ek mein aapka kya ban raha hai, aldehyde ban raha hai, yahan pe aapka banega amino group wale compounds form honge. Okay, so just you can pen down these reactions and if you have the time then you can write the reactions. Then the other important reactions for the our ferrocene are our alkylation and the acetylation. Alkylation means addition of the alkyl group. So in the presence of our AlCl3 and the temperature 230 atmospheric pressure, it will first one ethyl group will get substituted and further alkylation will give the two groups in the same ring. एक ही ring में आपके दोनों ethyl groups attach हो जाएंगे. So it will form diethyl
ferrocene. Next is a Friedel-Crafter reaction, acylation. Acylation means attachment of our CH3 CO group. Acetylation, acetyl group ka attachment hota hai. So we are taking acetyl chloride in the presence of our aluminium chloride. So it will first attach one group and further, अगर हम उसको बढ़ाते जाते हैं एक्सेस में लेंगे then it will form our, यहाँ पर difference हो रहा है, यहाँ पर आपके दोनों दोनों rings में आपको acetylation का product मिल रहा है. तो ये आपका हो गया one position, this we can say one one dash. So you will have one one dash diacetyl ferrocene is formed. So hope you like this video. Thanks for watching. Do share with your friends and do subscribe the channel.